अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो भाई अभी का सीन ये है कि हम लोग आए हैं छत पे। ये देखें, आज है हमारे साथ बेबी और अब्दुल्ला और अबू बकर है, वो जब भी नीचे गया हुआ है। आज के व्लॉग में गाइस हम लोगों को लगाने वाले हैं पंजा। आज के व्लॉग में अबू बकर और मेरा और इसका जो है पंजे का मुकाबला होगा। देखते हैं कि कौन जीतता है। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। शुरू करते हैं आज का मजेदार व्लॉग। वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर। गुड। तो गाइस आप भी जो है जल्दी जल्दी कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को नीचे जो है लाइक का बटन ठोक दिया करो। तो अभी जो है बक्कर आज है, जो है बोलते हैं कि पंजा लड़ाएगा या नहीं। आज जो है गाइस मेरी तबीयत जो है थोड़ी थोड़ी डाउन है, लेकिन फिर भी ट्राई करेंगे क्योंकि ऐसा जो है पंजा लगता है जीतता हूँ। यहाँ फिलहाल मौसम जो है आप चेक कर सकते हैं, यहाँ जो है बिल्कुल जो है क्लियर मौसम है। आप बताना आपके इलाके में जो है क्या पोजीशन चल रही है मौसम की, नॉर्मल होता है या गर्मी या सर्दी। तो गाइस अभी जो है बकर भी जो है आ चुका है ऊपर। ये देखें इसकी जो है बॉडी आपको दिखाते हैं, बड़ा जो है शौका हो रहा था इसकी जो है। ये देखें अभी जो है नीचे चलते हैं, नीचे जो है चेक करेंगे कि जो है किस तरह जो है इसका जोर लग पाता है, ये हिरा पाता है या नहीं। आपने अभी इसे कमेंट से बता देना है ये जीतेगा या मैं हारोगे। जब भी जो है हेलीकॉप्टर आ रहे हैं, मैंने कहा जो है आपको दिखा दें। ये जा रहा है और जो है बाय बाय कर रहे हैं। A few moments later. तो गाइस अभी जो है नीचे आ चुके हैं और जो है पंजा लगाने को जो है हमारे जो है खिलाड़ी आ चुके हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ये दोनों लगा रहे हैं, ये भी जो है अंपायर बैठा हुआ है। ठीक है बेबी जी। अभी जो है ये इन दोनों का जो है पंजा लगाते हैं। चलो भाई वन, ये थोड़ी सी बात खुली करो। 1 2 3 स्टार्ट। ये क्या मतलब, दोबारा से एक मिनट, दोबारा दूसरा राउंड। 1 2 3 स्टार्ट। ये क्या बात है यार, अंडे पे ही हैं। बड़ा थोड़ा जोर तो लगाओ, थोड़ा जोर लगाओ। एक और थोड़ा जोर लगाओ, जोर लगाना है अब। 1 2 3 गो। जोर तो लगाओ आप। लगा मैं जोर नहीं लगा। चलो पहले आप लगाओ। चलो 1 2 3 गो। लगाओ और लगाओ और लगा, आ जाएगा आ जाएगा। अभी जो गाइस मेरी बारी है, देखते हैं मैं जो है इसको हिराता हूँ या नहीं। मेरी जो है वैसे तबीयत जो है डाउन है, लेकिन नहीं है ये देखे बहाने इसके देखे बहाने कुछ भी नहीं हुआ, बिल्कुल सही है। बहाने मार रहे हैं अब्दुल्ला से, तुम्हें बहाने मार रहे हो या कुछ है? झूठ बोल रहा है। मैं गाइस सोया हूँ, अभी जो है मैं उठा हूँ थोड़ी देर पहले। अभी चेक करते हैं, कोशिश करेंगे कि जो है इसको हिराऊं, वरना चेक करते हैं। ये बबी लगा रहा है। चलो भाई हाँ जोर लगाओ। जोर लगा। वाह जी वाह, वाह जी वाह। चलो गाइस आप जो है मेरी बारी है। हां चलो बेबी जी देखते हैं कि जो है क्या होता है। तो गाइस आप जो है मैं आ चुका हूँ, देखते हैं क्या होता है। चलो भाई रेडी हो? हां ये सीधी करो, पहले यूं रखो, सीधी है ये बराबर में रखो ना, यूं। हाँ चलो गाइस शुरू करते हैं। 1 2 3 गो। पुतरी गाइस देखते हैं क्या होता है। ये देखो, ये जो है कोनी बार बार उठा रहा है नीचे से, इसकी कोनी भी दिखाओ। देख लो, आप देख लो खुद। बस नहीं होता, छोड़ दो, छोड़ दो। मैंने खुद किया, मैंने खुद किया गाइस। बराबर जो है रिजल्ट आ रहा है। फिर लगाते हैं, फिर जो अभी थोड़ी देर तक लगाते हैं। 1 2 3 गो। नहीं लगता। लग गया। गाइस फाइनली जो है हर एक करके छोड़ा, दो मैच जीतो लास्ट गाइस बाजू जो है दांत कर लग चुके हैं, लेकिन जो है हिरा दिया इसको। अभी जो है असली वाला पंजा लग रहा है। शुक्र है गाइस लेफ्ट से लगाते हैं। अब जो है मेरा बहुत दांत लेफ्ट से नहीं लगता मुझसे। चलो गाइस एक बार लेफ्ट से जो है ट्राई करके देखते हैं किस तरह। चलो 1 2 3 गो।
लेफ्ट से मुझे तुझे तरीका ही नहीं आता। ये जो है भाई साहब मार चुके हैं एक बार दोबारा से कोशिश की है गाइस। अभी जो है ये नहीं मारा तब जो हम बाहर लगा रहे टेबल पे। आप फाइनल है। चलो थोड़ा 1 2 3 जल्दी करो। 1 2 3 गो। गाइस इसने जो है अभी हिरा दिया, एक बार फिर से जो है करते हैं गाइस। एक बार जो है इसने अभी हिरा दिया इधर, अभी जो है दोबारा से जो है कर रहे हैं। 1 2 3 गो। तुमसे ना हो पाएगा। मैंने लगाया ही नहीं है तो 1 2 3 गो। तो गाइस फाइनली जो है अब एंड हो चुका है। आपने जो है देखा है ये जो है आखिर पे जीत गया है। एक दफा इसने हराया है, बाकी 3 राउंड तो मेरे। जो है गाइस मेरी जो है बाजू बहुत ज्यादा जो है दर्द कर रही थी, बहुत जो है मुझे बुखार भी हल्का हल्का, इसीलिए फिर जो है कभी लड़ाएंगे जब जो है सही जो है क्लियर हो जाएगा मामला। अभी जो है ये जो है अभी के लिए जो है जीत चुका है। यहीं पे मैं कर आज के व्लॉग का एंड। अगर आपको आज के व्लॉग अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।